दादा साहेब फाल्के पुरस्कार सर्वोच्च सम्मान है हमारे देश का सर्वोच्च सम्मान है देवी और सचिनों और अब दादा साहेब फाल्के पुरस्कार ग्रहण करने के लिए मंच पर पधार रहे हैं श्री मिथुन चक्रवर्ती जी চলচ্চিত্রের সর্বোচ্চ সম্মান দাদা সাহেব ফালকে লাইফ টাইম অ্যাচিভমেন্ট পুরস্কার পেলেন মিঠুন চক্রবর্তী রাষ্ট্রপতি ভবনের অনুষ্ঠানে তার হাতে পুরস্কার তুলে দেন রাষ্ট্রপতি দ্রৌপদী মুর্মু পদ্মভূষণ পদ্মশ্রী পুরস্কার প্রাপক মিঠুন চক্রবর্তীকে ভারতীয় সিনেমা দাদা হিসেবে ডাকে তার এহেন সম্মান প্রাপ্তিতে কার্যত খুশির হাওয়া ভারতীয় চলচ্চিত্রে তার নাম ঘোষণা হতেই উঠে দাঁড়িয়ে সম্মান জানান এ আর রহমান শর্মিলা ঠাকুর রেখা ভরদ্বাজের মতো শিল্পীরা लेकिन सबसे पहली बार जब मिला था नेशनल अवार्ड उसके इतने किस्से हैं कुछ किस्से मैंने बताए कुछ किस्से मैंने बताए तो so, मैंने सोचा ये दिस विल बी द फर्स्ट टाइम आई विल टेल यू दैट आफ्टर गेटिंग द फर्स्ट नेशनल अवार्ड व्हाट हैपेंड टू मी वेल आफ्टर गेटिंग द फर्स्ट नेशनल अवार्ड तो नेशनली लोगों के कहने लगे कि यो माई गॉड हीरो गो नेशनल अवार्ड तो मेरा ब्रेन थोड़ा खराब होने लगा था उस समय फिर कहा गया बॉम्बे लैब था तो वहां एक स्क्रीनिंग रखा गया कि जिसमें मैं गया देखने के बाद अगर पसंद आए तो डिस्ट्रीब्यूट करेंगे सो so मैं भी पहुंच गया आई थॉट के आफ्टर सिंग द फिल्म दे मे लाइक मी दे मे टेक मी आफ्टर सिंग द फिल्म आई कैंट टेक टेक हिज नेम बिकॉज इज नो मोर बिकॉज इज नो मोर आई एम सेंग दिस बिकॉज बिफोर दैट He was alive. If I would have said, you would have understood that Dream of the common man, rising above ordinary to reach unfathomable heights of stardom. Up in to in to in ladies, ladies and gentlemen. Calcutta News.